प्यारा सफेद खरगोश एक बस की सीट पर बैठा है, खिड़की के बाहर देख रहा है जैसे शहर उसके पास से गुजर रहा हो। एक चंचल नारंगी बिल्ली दूसरी बस की सीट पर आराम कर रही है, खेल खेल में एक तितली को लपकने की कोशिश कर रही है जो खुली खिड़की से अंदर आ गई है। खरगोश और बिल्ली बस में एक साथ बैठे हैं, एक छोटी सी नाश्ते की प्याली साझा कर रहे हैं जिसमें गाजर और मछली के